बादल बरसने को तैयार हैं, मगर खतरे की घंटी भी बज गई है। महकमे मौसमियात ने मुल्क के बेशतर शहरों में तेज हवाओं, गरज चमक और बारिश की पेशगोई करते हुए अलर्ट जारी कर दिया है। कश्मीर, बलाई खैबर पख्तूनख्वा और शुमाल मशरक पंजाब में आंधी, झकड़ और आसमानी बिजली गिरने का खदशा है, जिसके बायस कमजोर तामीरात मुतासिर हो सकती हैं। इस्लामाबाद और गिरदो नवाह की बात करें तो इस्लामाबाद और गिरदो नवाह में बारिश का इम्कान है, जबकि खैबर पख्तूनख्वा के पहाड़ी इजला मरी, गिलियात, लाहौर, गुजरावाला, सियालकोट, नारोवाल और दीगर इलाकों में भी तेज हवाओं के साथ बारिश मुतवक्के है। दूसरी जानिब सिंध और बलूचिस्तान की बात करें तो सिंध और बलूचिस्तान के बेशतर इलाके शदीद गर्मी और हब्स की लपेट में रहेंगे। कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में भी चंद मकामात पर गरज चमक के साथ बारिश की पेशगोई की गई है। महकमा मौसमियात के मुताबिक गुज़श्ता 24 घंटों में ज़्यादा से ज़्यादा बारिश मालम जब्बा में 16, जबकि पारा चनार में 14 मिलीमीटर रिकॉर्ड की गई है।